उधर पटना के इंडियन ऑयल सिपारा डिपो में सुरक्षा को लेकर एक मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया, जिसकी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। मौके पर मुख्य प्रबंधक आरके सिंह ने प्रेस से बात करते हुए बताया कि ये डिपो 27 एकड़ में फैला हुआ है, जो बिहार भर के 691 रिटेल आउटलेट में पेट्रोल सप्लाई करता है। पटना टर्मिनल के द्वारा बिहार के 16 जिलों में पेट्रोल, डीजल, केरोसिन तेल और एथेनॉल की सप्लाई की जाती है। लिहाजा सुरक्षा की दृष्टि से इस मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया।